समंदर ये तेरी खामोशियां कुछ और कहती हैं, समंदर ये तेरी खामोशियां कुछ और कहती हैं, मगर साहिल पे टूटी कश्तियां कुछ और कहती हैं। हमारे शहर की आंखों ने मंजर और देखा था, हमारे शहर की आंखों ने मंजर और देखा था, मगर अखबार की ये सुर्खियां कुछ और कहती हैं। हम अहले शहर की ख्वाहिश कि मिलजुल कर रहें, लेकिन हम अहले शहर की ख्वाहिश मिलजुल कर रहें, लेकिन अमीर शहर की दिलचस्पियां कुछ और कहती हैं। मेरे इन आशार से आपको समझ तो आ गया होगा कि मैं किस मसले पे बात करना चाह रहा हूँ। मैं बात करना चाह रहा हूँ एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव यानी मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली महराज मलिक के बारे में, जो डिस्ट्रिक्ट डोडा से आते हैं, जिनको पीएसए के अंडर अरेस्ट कर लिया गया और उनको जेल में डाल दिया गया। मैं ये नहीं कहता कि किसी भी एमएलए को आप डिटेन नहीं कर सकते हो, मैं ये नहीं कहता कि किसी एमएलए के पास पूरी की पूरी इम्यूनिटी है कि जिसको हम ये कह सकते हैं कि एब्सोल्यूट इम्यूनिटी, कि वो पीएसए के अंडर जो है वो अंदर नहीं हो सकता। लेकिन इसमें जो मामला सोचने वाला ये है कि जो कुछ इल्जाम लगाए जा रहे हैं, जो कुछ क्लेम किए जा रहे हैं कि उनके खिलाफ इतनी एफआईआर थी, तो मुझे समझ ये नहीं आता कि पब्लिक को थ्रेट जो है वो उस टाइम था कि या कि आज था। आज तो वो बात कर रहे थे एक डिस्पेंसरी के शिफ्ट होने की बात कर रहे थे, उसमें उन्होंने गुस्से में डीएम साहब के रिलेटेड कुछ बातें कर दी और उन बातों का नतीजा ये निकला कि उनको पीएसए लगा करके उनको अंदर डाल दिया गया। लेकिन बहुत सारी बातें जो हैं, बहुत सारे जो शुबहात जो हैं, जो लोगों की नजर में हैं, जो हम लोग सोचते हैं, वो ये कि अगर इमीडिएट थ्रेट के टाइम पे उनको अंदर नहीं किया गया तो तब क्यों किया गया कि जब वो डीएम के खिलाफ जो है चंद ऐसी बातें कर रहे थे कि जो डीएम साहब को पसंद नहीं आई और उनको जेल में डाल दिया गया। पब्लिक ऑर्डर तब खराब हुआ था कि या कि पब्लिक ऑर्डर आज खराब हुआ है? आज आपने देखा ही होगा कि आप डोडा डिस्ट्रिक्ट की बात कर लो, वहां पे गुंदो की बात कर लो, वहां पे बलेसा की बात कर लो, वहां पे ठाठरी की बात कर लो, आप किश्तवाड़ की बात कर लो, आप जम्मू यूनिवर्सिटी की बात कर लो, आप राजौरी डिस्ट्रिक्ट की बात कर लो, वहां पे तो सब जो है महराज मलिक के लिए स्ट्राइक कर रहे हैं कि ये हमारा सच में भी एक रिप्रेजेंटेटिव है, हमें इसकी जरूरत है और ये हर हाल में बाहर आना चाहिए। मुझे समझ नहीं आ रही कि ये बात जो है सरकार को क्यों नहीं समझ में आ रही है कि पब्लिक सेफ्टी नहीं हो रही है, बल्कि लाइन और ऑर्डर की जो सिचुएशन है वो दिन ब दिन खराब होती जा रही है। हर तरफ जो है एक ही आवाज आ रही है कि महराज मलिक जो है वो पब्लिक का लीडर है, ये वो लीडर है जो लोगों के हक की बात करता था, ये वो लीडर है जो सच्चाई की बात करता था। लेकिन ये जो चीजें ये एडमिनिस्ट्रेशन की नजर में नहीं आ रही है, ये एलजी साहब की नजर में नहीं आ रही है कि क्यों एमएलए को अंदर रखा हुआ है। वो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव है, अगर वो लोगों के वेलफेयर के बारे में बात कर रहा था उस वक्त उसके ऊपर पीएसए लगाने की जरूरत क्यों पड़ी? तो ये बहुत सारी चीजें जो है ये साफ दर्शाती हैं कि ये जो जंग थी वो एक डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट और एमएलए के बीच में थी। एमएलए वर्सेस डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट एक किस्म की ये जंग नजर आ रही है और जिस जंग के कोई भी हल जो है वो किसी तरह से भी हमें नजर नहीं आ रहे हैं। ना ही एडमिनिस्ट्रेशन के पास कोई हल है, ना ही गवर्नमेंट के पास कोई हल है। अगर वो इतने ही एमएलए इतने ही गलत थे तो राहुल गांधी उसकी बात क्यों कर रहे हैं? अगर वो एमएलए पीएसए के अंदर चला गया तो असदुद्दीन अवैसी उसकी बात क्यों कर रहे हैं? संजय सिंह जो है वो दिल्ली से आकर जम्मू के अंदर प्रोटेस्ट क्यों कर रहे हैं? अगर वो इतना ही खराब एमएलए था, आप सोशल साइट को देखो, आप न्यूज पोर्टल को देखो, कतारों की कतार लगी हुई है लोगों की जो एमएलए महराज मलिक के हक में बात कर रहे हैं। तो पब्लिक विल को क्यों कहीं पे भी कंसीडर नहीं किया जा रहा? पब्लिक विल तो डेमोक्रेसी के अंदर बहुत बड़ी चीज है। इस तरीके से तो ये डेमोक्रेसी का एक असल्ट है, ये डेमोक्रेसी का कत्ल किया जा रहा है कि पब्लिक विल को कंसीडर नहीं किया जा रहा। आप बहाना ये दे रहे हैं कि हमने एक एमएलए को अरेस्ट किया है इसलिए कि ये पब्लिक ऑर्डर जो था वो इससे खराब हो रहा था, पब्लिक सेफ्टी के लिए हमने किया, एक एटमॉस्फेयर ऐसा ना बने जिससे दंगे फसाद हो। लेकिन उसको अरेस्ट करने के बाद मेरे हिसाब से वो सिचुएशन ज्यादा बन गई है कि जिसकी वजह से दंगे फसाद हो सकते हैं। सिर्फ यहीं तक बात नहीं रुकी, पिछले दिनों में जो ये हमारे औकाफ की जो एमओएस हैं जिनको सेंट्रल गवर्नमेंट ने अपॉइंट किया, उनको ये पता नहीं कि मस्जिद के अंदर जो है एम्बलम नहीं लगाया जाता। हालांकि जो एम्बलम एक्ट है 2005 का, स्टेट एम्बलम एक्ट ऑफ इंडिया 2005, उसके अंदर साफ साफ बताया गया है कि आप किसी भी रिलीजियस प्लेस के अंदर, चाहे वो मस्जिद हो, चाहे वो मंदिर हो, चाहे वो गुरुद्वारा हो, चाहे वो चर्च हो, विदाउट द अथॉरिटी ऑफ विदाउट द परमिशन ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट आप वहां पे एम्बलम नहीं लगा सकते हैं। और वहां पे एम्बलम लगा दिया
اور جو سیکشن 3 ہے 2005 کے ایکٹ کی، وہ اس کے بارے میں صاف بتاتی ہے کہ آپ کو وہاں پہ کوئی بھی ایمبلم جو ہے وہ نہیں لگانا ہے. ایون کہ سیکشن جو 7 ہے اس کے اندر اس کی امپریزنمنٹ بھی بتائی ہے، 2 سال کی امپریزنمنٹ اور کم از کم 50,000 روپے کا فائن. تو یہ کاروائی تو ان میڈم صاحبہ کے خلاف ہونی چاہیے تھی جنہوں نے وہ ایمبلم لگایا، وہاں پہ ماحول خراب کیا، لیکن آپ نے بہت سارے لوگ اٹھا کے پولیس اسٹیشن کے اندر بھر دیے. آج کانگریس کے MLA جو ہیں وہ روڈ پہ آئے ہوئے ہنگر سٹرائک پہ بیٹھے ہوئے، لوگ خود کہہ رہے لگا وہاں پہ PSA لگانا ہے، آپ کرو، ہمارا اریسٹ کرنا ہے. تو لوگ اویئر ہو چکے ہیں. اب MLA جو مہراج ملک ہے وہ صرف MLA نہیں رہ گیا صرف ایک کانسٹیچوئنسی کا، بلکہ وہ جموں کشمیر کے بڑے لیڈروں میں آ رہا ہے، بلکہ انڈیا کے اندر اس لیڈر کا جو ہے بڑا نام بن رہا ہے. اس کے ساتھ تو کہیں نہ کہیں بہت اچھا بھی ہوگا کہ وہ انڈیا لیول کے اوپر ریپرزینٹ کرے گا لوگوں کو، اور کسی ایک کمیونٹی کے لوگ نہیں، سارے لوگ، چاہے ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، سب لوگ اس کی سپورٹ میں آ رہے ہیں باہر. تو گورنمنٹ کو اس بارے میں سوچنا چاہیے، لوگوں کے تحفظ کی بات کرنی چاہیے، اس طریقے کا جو معاملات ہیں وہ نہیں کرنا چاہیے. ایٹ لیسٹ یہ سوچ لینا چاہیے تھا کہ یہ پبلک ریپرزینٹیٹیو ہے، یہ ایک MLA ہے، لیکن بدقسمتی سے یہ ساری چیزیں سوچ کر ایک انا کا مسئلہ بنا کے اس کو PSA لگا کے اندر ڈال دیا گیا، اور اس کے خلاف ان چیزوں کا ایکیوزڈ بتا رہے ہیں اس کو جو آج سے 6 مہینے پہلے، سال پہلے ہوئی تھی. وہ تب ہوئی تھی جب اس نے الیکشن MLA کا کنٹیسٹ نہیں کیا تھا، جب وہ BDC یا ایز اے DDC کام کر رہا تھا. تو تب اس وقت ان کو خطرہ نہیں تھا، آج ان کو زیادہ خطرہ ہونے لگا. تو میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ گورنمنٹ سے بھی، LG ایڈمنسٹریشن سے بھی، کہ جلد از جلد جو ہے MLA صاحب کو رہا کیا جائے، ان کو پبلک کی طرف پاس بھیجا جائے، تاکہ یہ لائن آرڈر کی یہ سچویشن جو ہے یہ نہ بنے اور جمہوریت کا اس طریقے سے جنازہ نہ نکالا جائے.